हेलो पेरेंट्स, वेलकम टू द मॉम फ्रॉम होम। क्या आप भी परेशान हैं अपने बच्चे के खांसी और जुकाम से? सर्दी और खांसी से बच्चे बहुत चिड़चिड़े हो जाते हैं, इसलिए मैं आज आपको बताने वाली हूँ कुछ होम रेमेडीज जिसे करके आपके बेबी की सर्दी और खांसी घर पर ही झटपट ठीक हो जाएगी। बस जो होम रेमेडीज मैं आपको बताऊँ वो आपको रेगुलर करनी है ताकि उसका इफेक्ट आपके बेबी की सर्दी खांसी को जल्दी से जल्दी ठीक कर सके। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी होम रेमेडीज। आप अपने बेबी को बेसन का दूध दे सकते हैं। इससे आपके बेबी की कोल्ड और कफ को बहुत रिलीफ मिलेगा। इसको बनाने के लिए 1 टेबलस्पून बेसन को घी में भून लें, फिर उसमें 1 चुटकी हल्दी डाल दें जो एक एंटीबायोटिक है। जब हल्दी और बेसन अच्छे से भून जाए उसमें 1 ग्लास दूध डाल दें। ये ध्यान रखिएगा कि आपको दूध धीरे धीरे डालना है और बेसन हल्दी के पेस्ट को कॉन्टिन्यूसली हिलाते रहना है ताकि गांठें ना बने। ये बेसन का दूध आप अपने बेबी को 1 कप दे सकते हैं। अभी गर्मियां हैं तो आप रोज़ मत दीजिएगा, 2 से 3 दिन में आप इसको 1 बार दे सकते हैं। अपने बच्चे को जितना हो सके पानी दीजिए। पानी म्यूकस को पतला करता है और बच्चों को डिहाइड्रेशन से बचाता है। अगर आपका बेबी आपकी फीड लेता है तो इससे अच्छा तो कुछ भी नहीं। ब्रेस्ट मिल्क में एंटीबायोटिक्स प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो बच्चे को किसी भी तरह के इन्फेक्शन से बचाती है। ऑल्सो आपने ध्यान रखना है, आपने अपने बच्चे को किसी भी तरह के सोडा और जूसेस नहीं देने क्योंकि उसमें शुगर कंटेंट बहुत हाई होता है। अपने बच्चे को स्टीम बाथ दीजिए। याद रखिए, स्टीम बाथ, नॉट हॉट वाटर बाथ। आप बाथरूम में हॉट वाटर चला के अपने बच्चे के साथ बैठ जाइए। जो वहाँ पे स्टीम क्रिएट होगी उससे आपके बेबी को कंजेशन में आराम मिलेगा। आप उसे नॉर्मल स्टीमर से भी स्टीम दे सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करिएगा। मार्केट में कुछ इस तरह के स्टीमर आते हैं जो आप अपने बेबी के लिए ट्राई कर सकते हैं। सरसों का तेल जो सदियों से यूज़ हो रहा है कोल्ड और कंजेशन को क्योर करने के लिए। सरसों के तेल को हीट करके उसमें 2 से 3 गार्लिक के पीसेस डाल दीजिए और उसको तब तक हीट कीजिए जब तक गार्लिक ब्राउन ना हो जाए। फिर उसको ठंडा करके अपने बच्चे के पैरों पे और चेस्ट पे मसाज कीजिए। इससे भी आपके बेबी के कंजेशन को बहुत आराम मिलेगा। हनी कफ के लिए एक बेस्ट मेडिसिन है। अगर आपका बेबी 1 साल से बड़ा है तो आप 1 चम्मच शहद में 2 और 3 ड्रॉप्स ऑफ लेमन जूस डाल सकते हैं जो कि एक कफ सिरप की तरह काम करता है। रात को सोते टाइम बच्चों को सबसे ज़्यादा खांसी होती है, इसलिए आप किसी भी टॉवल या पिल्लो का यूज़ करके उनका हेड थोड़ा एलिवेट कर सकते हैं। इससे भी आपके बेबी की खांसी को थोड़ा आराम मिलेगा। बच्चों के लिए सनाइन ड्रॉप्स मिलती है जो बच्चों के नोज़ की ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करती है, स्वेलिंग और म्यूकस को भी रिड्यूस करती है। ये थे कुछ असरदार होम रेमेडीज जो आप अपने बच्चे के लिए ट्राई कर सकते हैं। बट अगर आपके बेबी की खांसी को 5 डेज से ज़्यादा हो गया है तो आपने इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाना है क्योंकि कई बार मेजर इन्फेक्शन की वजह से भी ये प्रॉब्लम बढ़ सकती है। इसलिए टाइमली डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। अब चलते हैं हमारे फाइनल सेगमेंट की ओर जिसका नाम है पेट बाइट। कोल्ड, नोज और थ्रोट का माइनर इन्फेक्शन है जो कि अराउंड 200 वायरसेस से स्टैंड होता है। जो मोस्ट कॉमन वायरस है वो है राइनो वायरस। जब कोई खांसी करता है तो अराउंड 3000 छोटे ड्रॉपलेट्स उनके माउथ से बाहर आते हैं जिनकी स्पीड अराउंड 50 माइल्स पर आवर होती है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर किसी को एक बार खांसी हो जाए तो वो कितनी जल्दी ये वायरस किसी और को ट्रांसफ़र कर सकता है। इसीलिए हमें खांसी करते टाइम अपने माउथ को किसी रुमाल या टिश्यू पेपर से कवर करना बहुत ज़रूरी है। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, बाय बाय।